ये अपाचे BS6 है, न्यू मॉडल 2B। इसका पिस्टन खराब हो गया था, इसकी बेरिंग भी खराब हो गया था, और जाम हो गया था। ये आप देख सकते हो, इसकी केम है रगड़ गई है, इसकी सूखी चुकी है। देख सकते हो, इसको नहीं डालना है, हर पार्ट में नया पड़ेगा। जो BS6 की चीज़ें आप देख सकते हो। गियर बक्सा इसका कैसे फिट करें। ये गरारी लगे ऊपर बहुत साल है, इसके नीचे बस होगा, और जो बगैर किक वाली है, जहाँ किक लगाना जाए किक नहीं लग जाएगी आपकी। आपको बैठाना जो क्रैंक कनेक्शन रॉड में नहीं डला है, बेरिंग भी नहीं डाले हैं इसमें, आप इसे संभाल के बैठा सकते हो। इसका हम चेम्बर लगाने से सेलेक्ट ट्यूब लगा लें। इसके बाद में 2 बोल्ट डाल के बड़े 13 नंबर चीज़ें में फिट कर लेंगे। ब्लैक किट चढ़ाएंगे, नहीं डालेंगे, बैठा के बैठा लेंगे, हिला के बैठा लेंगे, जो इधर उधर ना जाए संभाल के बैठा लेंगे, ना स्पेस पड़ जाएंगे। स्मोक करने लगी बाइक, लग गया है। हमारी पुरानी ब्लैक किट है, इसकी ख़राब हो गई थी। अब क्लच कवर इसका हमारा बन गया है, हेड भी बन गया है। इसकी टाइमिंग सेट करेंगे, इसकी टाइमिंग सेट करें। देखो खाँचा देखें, इसके सेंटर में होना चाहिए टी, देखो खाँचे के सामने टी है। इसकी टाइमिंग ऐसे फिट होती है इसकी, आप देख सकते हैं।